Good morning, dear students. Today I will teach you Chapter 3, The Brave Little Kite, a poem. This is a poem about a kite that inspires us to rise. And here kite mentioned as a male. इस पोयम में पहले तो एक छोटा पतंग जो बहुत डरता है कि मैं उड़ने की कोशिश करूँगा तो गिर जाऊँगा, लेकिन बाद में उसमें हिम्मत आती है और वह उड़ने लगता है. First stanza. I never can do it, the little kite said, as he looked at the others high over his head. I knew I should fall if I try to fly. Try, said the big kite, only try. Or I fear you never will learn at all. But the little kite said, I am afraid I am fall. I never can do it, the little kite said. छोटा पतंग क्या कहता है कि मैं ये कभी नहीं कर सकता. As he looked at the others high over his head. जब उसने दूसरे पतंगों को अपने सर के ऊपर उड़ते देखा तो वो बोलता है कि मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता. I know I should fall if I try to fly. मैं जानता हूँ कि अगर मैं कोशिश करूँगा तो मैं गिर जाऊँगा. Try, said the big kite, only try. तब बिग काइट बोलता है कि कोशिश करो, केवल कोशिश करो. और आई फियर यू नेवर विल लर्न एट ऑल. और मुझे डर है, ऐसे तो तुम कभी कुछ सीख ही नहीं पाओगे. बट द लिटिल काइट सैड. लेकिन छोटा पतंग क्या कहता है? आई एम अफ्रेड आई विल फॉल. नहीं, मैं उसको डर लगता है कि मुझे डर है मैं गिर जाऊंगा. Second stanza. The big kite nodded, well, goodbye. I am off. And he rose towards the tranquil sky. Then the little kite's paper stirred at the side, and trembling he shook himself free for flight. लिटिल काइट तो डर रहा है और बिग काइट उसको इनकरेज कर रहा है उड़ने के लिए. फिर क्या होता है? बड़ा पतंग. बिग काइट नोटेड. बड़ा पतंग हाँ में अपना गर्दन हिलाता है. वेल, ठीक है. गुड बाय, आई एम ऑफ. मैं चलता हूँ. एंड ही रोज टूवर्ड्स द ट्रैंक्विल स्काई. और वह ट्रैंक्विल शांत आसमान की तरफ उठने लगा. देन द लिटिल काइट्स पेपर स्टर्ड एट द साइड. तब क्या होता है? उसको ऊपर जाते देखकर छोटे लिटिल काइट का पेपर हिलने लगा, फड़फड़ाने लगा. एंड ट्रैम्बलिंग मीन्स शेकिंग विथ फियर. एंड ट्रैम्बलिंग ही शोक हिमसेल्फ फ्री फॉर फ्लाइट. और कांपते हुए ही उसने खुद को उड़ने के लिए तैयार किया. थर्ड स्टैंजा. फर्स्ट whirling and frightened, then braver ground. Up he rose through the air alone, till the big kite looking down could see the little one rising steadily. अब क्या होता है? फर्स्ट whirling and frightened. पहले तो इधर उधर हिल रहा था, डर रहा था. दैन ब्रेवर. लेकिन फिर उसमें हिम्मत आई, वह बहादुर हो गया. अप और ऊपर हवा में अकेला उड़ता हुआ चला गया. टिल द बिग काइट. जब तक कि वो बड़ा पतंग को लुकिंग डाउन नीचे की ओर देख सकता था. could see the little one rising steadily. छोटा जो स्थिर होके एक तरफ से धीरे धीरे ऊपर की तरफ उठ रहा था. Then how the little kite thrilled with pride as he sailed with the big kite side by side. While far below he could see the ground and the boys like small spots moving round.
Then how the little kite thrilled with pride. अब जब वह आसमान में ऊपर पहुंच गया तो क्या हुआ, उसको खुशी से घमंड हुआ. प्राइड मीन्स घमंड, थ्रिल्ड खुशी से. As he sailed with the big kite side by side. और वह बिग काइट के आसपास उड़ता रहा. While far below he could see the ground. ऊपर से उसको नीचे का मैदान दिख रहा था. And the boys like small spots moving round. जो भी लोग नीचे थे एक डॉट की तरह दिख रहे थे. जो इधर उधर चारों तरफ घूम रहे थे वो डॉट की तरह दिख रहे थे. आपने देखा होगा जब हम ज़्यादा ऊपर चले जाते हैं तो नीचे की चीज़ें हमें छोटी दिखने लगती हैं. लास्ट स्टेंजा देखिए. दे रेस्टेड हाई इन द क्वाइट एयर एंड ओनली द बर्ड्स एंड क्लाउड्स वर देयर. ओ हाउ हैप्पी आई एम, द लिटिल काइट क्राइड, and all because I was brave and tried. They rested high in the quiet air. ऊपर पहुंचने के बाद वह हवा में इधर उधर घूमता रहा, नीचे नहीं आया. And only the birds and clouds were there. वहाँ पर बर्ड्स थी, क्लाउड्स थे, और वह आसमान में इतना ऊपर पहुंच गया कि क्या हुआ. Oh, how happy I am, the little kite cried. इतना ऊपर पहुंच गया कि वह जोर से चिल्लाया खुशी से, यानी उसके मन की इच्छा पूरी हो गई. और एंड ऑल बिकॉज, और ऐसा क्यों हुआ, बिकॉज आई वॉज ब्रेव एंड ट्राइड, क्योंकि मैं ब्रेव था और मैंने हार नहीं मानी. उसने कोशिश की इसलिए वो उड़ना सीख गया ना. सो चिल्ड्रन, हियर इज़ अ लेसन दैट यू शुड नॉट गिव अप. तुम्हें कभी हार नहीं माननी चाहिए, बिकॉज प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट. थैंक यू.